हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। देखिए, आज आपको हिंदी की टाइपिंग करके दिखाएंगे मंगल फ़ॉन्ट इन स्क्रिप्ट पर, जो यूपी पुलिस कंप्यूटर ऑपरेटर काफ़ी जगह यही मांगता है और सबसे ज़्यादा डिमांड भी मंगल फ़ॉन्ट की है। कोई भी सब्जेक्ट, कोई भी चैप्टर ले लेते हैं हम, और ये आपका चैप्टर चालू हो चुका है। अब हम करते हैं टाइपिंग स्टार्ट। आप बड़ी प्यार से भी इसमें आराम से टाइपिंग की स्पीड निकाल सकते हो। ये देखिए, मैं बड़ी प्यार से करने की कोशिश कर रहा हूँ और इसमें देखना कि हमारी स्पीड कितनी निकल के आएगी। ये नहीं आप बड़ी तेज़ तेज़ करोगे तभी आपकी स्पीड निकलेगी। ये देखिए दोस्तों, 51.50 का मेरा स्पीड निकला है। एक्यूरेसी 95.37%, ठीक है। और ये मैंने 2 मिनट का टाइम लगाया था, आप देख सकते हो, लाइव है। और आज की डेट आपकी 19 अप्रैल 2024, टाइम हो रहा है 4:50। अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें।